सो हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज फिर आ गए एक नई वीडियो के साथ। और आज की जो वीडियो होने वाली है वो r15 V3 bs6 का साउंड टेस्ट करेंगे। मतलब कि स्टॉक साउंड जो है r15 की कैसी है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब चैनल को जरूर कीजिएगा। सो आवाज आप सुन लीजिए, ये देखिए। इसमें कुछ भी वाइब्रेशन करती है, जैसे भाई ये फुट रेस, इसके कुछ वाइब्रेट होते हैं जब रेस देते हैं। रेस दे भाई, थोड़ी और दे। ये है इसकी स्टॉक साउंड। और आज की वीडियो में यही था, छोटी सी वीडियो थी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और ऐसे ही वीडियो हम आगे लाते रहेंगे। टिल देन बाय, इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लो भाई को, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा इंस्टाग्राम का। काफी अच्छी पोस्ट आती है वहाँ पे। सो स्टे ट्यून्ड फॉर नेक्स्ट वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।